हेलो माय लवली किड्स। आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज द साउंड ऑफ डबल ओ। डबल ओ का साउंड दो होते हैं, एक बड़ा ऊ और एक छोटा ऊ, मतलब लॉन्ग ऊ एंड शॉर्ट ऊ। इसे हम कैसे प्रोनाउंस करेंगे, ये जैसे आप वर्ड्स पढ़ेंगे उनके बाद आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले लेते हैं हम डबल ओ विद लॉन्ग ऊ साउंड। मून, फूड, टूथ, मूड, loop, hoop, pool, tool, broom, noon, roof, wool, soon and zoo। ये बड़ा ऊ ऐसे साउंड करते हैं। अब शॉर्ट ऊ, शॉर्ट ऊ मतलब छोटा ऊ, उसके साउंड्स कैसे होते हैं? गुड, वुड, टुक, कुक, क्रुक, ब्रुक, रुक, बुक, फुट, लुक। ये डबल ओ, इसमें दोनों ऊ के साउंड ही आते हैं, एक बड़ा ऊ एक छोटा ऊ। जैसे जैसे बच्चा रीड करता जाएगा उसे पता चलता जाएगा और फिर उसके लिए बहुत इजी हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।